सल्लल्लाहु अल्लाह। पानी में भीगा हुआ है। जंग भी लग रही है उससे। कोई नहीं। तेरे जानने वाले गया था वही जो दिन इफ्तारी लेके नहीं जा रहा था उस दिन। कह रहा पकड़ के ले चलो। अच्छा हाँ वही गया था। बहुत घर जा रहा है। अच्छा टिकट ले रहा है। कितने का टिकट है बाबू तेरे यहाँ? 600 रुपये। क्या देते हैं, आप सीट या 600 स्लीपर? सीट सीट महंगा हो गया इस टाइम। ईद महंगा हो जाता है वो। हाँ 400 रुपया लगता है सीट का। और स्लीपर का वो भी 400 का। वो भी 400। हाँ। फिर तो सही है। कितना किलोमीटर है? 3-4 है शायद। 400 किलोमीटर। 6 घंटे लगे थे, 5-6 घंटे। हाँ 400। लगा था मंगाई तब गए थे उससे। उनकी इरफान भाई हैं कश्मीर वाले। फॉर्चूनर ले गए थे अपनी। 5-5.5 घंटे लगे पहुँच गए। अच्छा इतने ही लगते हैं। टायर अभी सही थे, टायर डलवा दिए पूरे उन्होंने। नहीं है सही था फिर क्यों डलवाए? पता नहीं कि कोई दिक्कत कर रहा है। टायर पूरे चारों वो ऐसा होता है ना, पता क्यों डलवाए थे? कि लंबे सफर पर जाना होता है, अल्लाह ना करे लंबे अगर धोखा दे दिया फिर क्या करेंगे, इसलिए। कश्मीर लेके जाएंगे ना। हाँ इसलिए तो लंबे सफर के लिए बंदा रिस्क नहीं लेता है। पूरा चेंज करा दिए चारों टायर। अच्छा हाँ सही है। कितने के हुए? पता नहीं। एक टायर होता है 8-10 हज़ार रुपये का, 12,000 रुपये का। फॉर्चूनर है हाँ तो महंगा होगा उसका टायर। चारों। हाँ 40-50 हज़ार रुपये के चारों टायर चाहिए। पैसा है बहुत इनके पास। ये वीवो तो हो गया तुम्हारा। उसमें तो पूरी जंग लगी हुई है यार इसके अंदर। इस वाले में तो पूरी जंग लगी हुई है यार। वो लगा रहा है फिलहाल, पूरी जंग लगी, बेकार हो रखा है। तो नया डालते हैं क्या चीज सॉकेट तो डाल ही रहे हैं, पत्ता ही में जब पूरी जंग लगी है साफ करके लगा रहे हैं अब दूसरे को। और क्या ये तो हो गया। जैसे पहले तेरा चार्ज हो गया। अब इसलिए भेज देते हैं, देखो कितना टाइम लगा, तुम्हारे सामने कर ही रहे हैं। अब बंदा सर पे खड़ा रहता है, अब वो हमें अच्छा नहीं लगता, तो हमें क्या किसी भी दुकानदार को नहीं अच्छा लगेगा। समझ लो बात को, हमें क्या किसी भी दुकानदार को अच्छा नहीं लगेगा बंदा सर पे खड़ा रहेगा। इसका ढक्कन चेंज करवाओ फिर मेरे को। इसका ढक्कन 150 रुपये का होगा। 150 हाँ 150, 180, 200 बस इतने का ही होगा। ये दूसरे लेंगे घर पड़ाएगा। दोनों बहुत लेटर भी गया। बहुत जल्दी हम भी जुमे देख लें यार। 8-9 बजे सुई तक शुरू है और रात को 20 दिन नाइट कैटल के नाम हुआ लग यार।
चलो कर रही यार कैसे करेंगे? और उसका दे 5-6 हज़ार नहीं देंगे मैं तो मालूंगा ये बात जब मामला इस वक्त तेरा भाई पंजाब जाएगा तो बम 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 भाई तो वहाँ चार्ज भी तुम लेके जाओ पहले गरम करते उसको फिर लगाते। अरे उससे लगा लो ना डिसोल्ड करके। हाँ इससे लगाओ डिसोल्ड करके उसमें फंसा दी। ये कब काम आएगा ये रखा करो। ये वाला है बिरयानी वाले लोग पहले बात कर देना और खाली हो तो ले जाओ खाली हो तो बनेगा ये भी सही बोलूँ टाका डवाई सर लगा ये वाला एक तो चल रहा था इसका एक तो चल रहा था पता नहीं एक चल रहा था ना मैं पहुंच तो तुम मेरे हाथ पहुंचो
ना निकले इसमें। पड़ी ये होगी उसमें तो खोली नहीं, उसने तो बाहर से ही खोला है, उसमें तो पड़ी होगी। चलिए निकाल के दे देना उसमें। नहीं आ रहा है ये जानने मना के दीवाना में बता दे। पूछ तो तुम हो कहाँ गए, बरेली की बधाई होगी? बरेली का जान लो क्या काम करते, कोट का या जींस का? लेडीज सूट लेडी सूट का। तुम्हारी अरमान ना रही शाम 6 बजे तक करें, 6 बजे अरे हमने मना तो ना किया, हमने खाली यही मैं 1% बात 2% लो यार अंदर आता फाड़ लिया मेरा बहुत स्पाइल हो गया। ठीक है, ये लगा के वीडियो टाटा के बाद चलते हैं। मैं तो दूसरी खराब है दूसरी लोग बेकार कार्बन लगा हुआ है सब अंदर, दांते खराब हो गए, लगाओगे खराब हो जाएगा फिर तक, दांते खराब हो गए मैं। फिर कहोगे खराब हो गया फिर तक। लेकिन अंदर सूट तुमने ज्यादा पड़ गया। ये लोगों की आदत बहुत होती है, हम्म। भूख लगाएंगे अब जरूर लगाएंगे। जिस दिन जिसका फोन शॉर्ट हो जाता होगा ना धूल लगा के, वो उस दिन धूल लगाना भूल जाता होगा। दिखाओ डाटा के ये चीजें 20 वाली 30 वाली 50 अच्छी में तो एक क्वालिटी बढ़िया बढ़िया है। ये आईफोन नीचे हाँ।